हेलो गाइस, मैंने फिर से आ गया और वीडियो के साथ। तो गाइस, जब हम छोटे थे, जब बारिश आ जाती है तब हम लोग क्या कर पाते, तब हम लोग बनाते ये छोटा सा नाव है, हमें बनाते जब बारिश होते ये हम लोग छाड़ देते, ये बहुत दूर चल जाते हैं। तो ये जब आते हैं इस पानी में तो तब होते क्या, तब नाव जाते भी नहीं। तब हम लोग एक टिप लगाऊंगा, ये एक शैम्पू इसके अंदर डाल दूंगा, उसके बाद इस नाव को छोड़ दूंगा। देखेगा ये नाव बहुत दूर चल जाएगा। आपको यकीन नहीं हो रहा है जो चलो आपको दिखाते हैं। तो चलो इस तरीके से शैम्पू को छील लेना है। लेने के बाद जो नाव है उसका आखिरी हिस्सा पर इसको डाल देना। तो कुछ इस तरीके से डालने के बाद इसको जब पानी के अंदर छोड़ो तब देखेगा बहुत ही रफ्तार से बहुत ही रफ्तार चल जा रहा है। बहुत ही रफ्तार से जा रहा है। ये दूसरा नाव। तो चलो इसके आगे हिस्से पे हमने शैम्पू डाल दिया। ये देखो बहुत ही कम करती है, आप इसको घर में ट्राई कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा जल्दी से जल्दी कमेंट कर देना। तो गाइस, आपका छोटा भाई के लिए लाइक कर देना। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।